भारत की आत्मा पर हमला करने का दुस्साहस किया है। मैं बहुत स्पष्ट शब्दों में कहना चाहता हूं, जिन्होंने ये हमला किया है, उन आतंकियों को और इस हमले की साजिश रचने वालों को उनकी कल्पना से भी बड़ी सजा मिलेगी। अगर पाकिस्तान कुछ करेगा तो इस बार जवाब और भी ज्यादा सख्त होगा। गोली चलेगी तो यहां से गोला चलेगा। चेतावनी है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, वो भी अमेरिका को सामने बैठाकर। न्यूयॉर्क टाइम्स और ANI की रिपोर्ट्स ने खुलासा किया है कि PM मोदी और अमेरिकी उपराष्ट्रपति JD वेंस के बीच एक अहम बातचीत हुई और उस बातचीत में भारत ने जो बात रखी वो किसी डिप्लोमेटिक भाषा में नहीं बल्कि सीधी और साफ चेतावनी के तौर पर थी। भारत को किसी मध्यस्थता की जरूरत नहीं है। असल में पाकिस्तान ने खुद भारत को फोन कर सीजफायर की गुजारिश की, लेकिन क्यों? क्योंकि भारत ने वो किया जो पाकिस्तान ने कभी सोचा भी नहीं था, ऑपरेशन सिंदूर। एक ऐसा मिशन जो आने वाले सालों तक पाकिस्तान को याद रहेगा। 6 और 7 मई की रात भारत ने पाकिस्तान और POK में मौजूद 9 आतंकी ठिकानों पर एयर स्ट्राइक की। इतना ही नहीं, पाकिस्तान के दुस्साहस के जवाब में 11 एयरबेस भी तबाह कर दिए हैं। भारतीय वायुसेना ने साफ कहा, ऑपरेशन सिंदूर अभी खत्म नहीं हुआ है। हमने सभी टारगेट्स को सटीकता के साथ नष्ट किया है। ऑपरेशन को विवेकपूर्ण और प्रोफेशनल तरीके से अंजाम दिया गया है। ड्रोन हो, मिसाइलें हो या फिर एयर स्ट्राइक हो, भारत ने हर हमले का जवाब 10 गुना ताकत से दिया है। पाकिस्तान के हर ड्रोन को हवा में उड़ा दिया है। पचोरा, समर, एंटी एयरक्राफ्ट गन्स और एंटी ड्रोन सिस्टम्स का ऐसा इस्तेमाल हुआ जिसे देखकर पाकिस्तान की तो नींद ही उड़ गई। अब आते हैं अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर, जिन्होंने एक बार फिर खुद को मध्यस्थ साबित करने की कोशिश की है। ट्रंप ने कहा, मुझे भारत और पाकिस्तान की लीडरशिप पर गर्व है। युद्ध लाखों की मौत का कारण बन सकता था और अब हम कश्मीर का हल निकाल सकते हैं। मिस्टर ट्रंप, भारत ने पहले ही कह दिया है, कश्मीर भारत का आंतरिक मामला है, ना किसी मध्यस्थता की जरूरत है, ना गुंजाइश। भारत शांति चाहता है, मगर अगर कोई सीमा पार करेगा तो इस बार जवाब किताब से नहीं, मिसाइल से मिलेगा। आज भारत सिर्फ बयान नहीं देता, एक्शन लेता है, घुसता है, मारता है और फिर दुनिया को बताता है कि हम किसी से कम नहीं हैं। सीजफायर की पहल भले पाकिस्तान ने की हो, मगर हालात वही माने जाएंगे जो भारत तय करेगा। मोदी सरकार की नीति बिल्कुल साफ है, नो टॉक्स विद टेरर, और हर गोली का जवाब अब गोले से मिलेगा। मैं हूं आपके साथ इतिराज और आप देख रहे हैं इतिराज प्रोडक्शंस, जहां खबरें मिलती हैं सीधी, सच्ची और भारत के पक्ष में। अब हम वार नहीं रोकते, अब हम वार खत्म करते हैं।